हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम जेब्रॉनिक वायर कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, जिसका मॉडल नंबर है जेब K20। गाइज, अगर आप इस कीबोर्ड को ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए गाइज, इसका हम करते हैं अनबॉक्सिंग और आप लोगों को इसका दिखाते हैं। तो गाइज, इसके अंदर आपको इस प्लास्टिक के अंदर ये आपको कीबोर्ड देखने को मिलता है। गाइज, अगर आप वायर की बात करें तो वायर फ्लेक्सिबल उतना नहीं है, हाँ एवरेज है, बट ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं है। और इसके अंदर 1 से 1.5 मीटर की वायर इसमें भी देखने को आपको मिल जाता है। तो चलिए गाइज, सबसे पहले हम अपने लैपटॉप से कनेक्ट करते हैं। तो गाइज देख सकते हैं मेरा कीबोर्ड जो है वो लैपटॉप से कनेक्ट हो चुका है। और सबसे पहले गाइज हम इसकी बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं स्पेस बटन पर आपको जेब्रॉनिक का ब्रांड देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको न्यूमेरिक की भी देखने को मिल जाता है। साथ में आपको अगर बैक साइड की बात करें गाइज तो यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप इसको यूं स्टैंड पे करके टाइप करना चाहते हैं, टाइपिंग करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। इसकी जो कीबोर्ड की रिस्पॉन्स है वो काफ़ी अच्छी है। चलिए हम वो भी नोटपैड में आप लोगों को चेक कर देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर तो गाइज कीबोर्ड की जो की रिस्पॉन्स है वो बहुत ही अच्छी है, लेकिन इसके जो बिल्ड क्वालिटी की अगर बात करें तो अच्छी इसमें नहीं दी गई है। लेकिन जिस प्राइस रेंज में ये आता है उसमें ये अच्छी है, एवरेज है। अगर आप कम पैसे में एक बढ़िया कीबोर्ड खरीदना चाहते हैं तो आप इसको खरीद सकते हैं। हालांकि इससे भी अच्छे अच्छे मॉडल जेब्रॉनिक में आती है, लेकिन उसमें आपको इससे ज़्यादा पैसे आपको खर्च करना पड़ेगा। तो अगर आप कम पैसे में एक कीबोर्ड खरीदना चाहते हैं तो आप इस कीबोर्ड को ज़रूर खरीदें। तो इस वीडियो में गाइज फ़िलहाल इतना ही, फिर मिलते हैं ऐसी ही वीडियो के साथ। और गाइज, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप फॉलो कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।